टाडा, वन पार्सल अ डे कीप्स द डॉक्टर अवे में वेलकम है आपका। आज हम अनबॉक्स करेंगे रिवरलैंड, शीन एंड टीमू एंड लेट्स सी व्हाट इज द ऑर्डर। और जैसा ऑर्डर किया है वैसे आया भी है कि नहीं। चल भाई, हमारे अंदर क्या है। ओह माय गॉड, एक्सीलेंट, दैट्स माय हस्बैंड ट्रैक सूट फ्रॉम रिवर आइलैंड। ये पहला 22 पाउंड, ये इसका सेकंड पीस है, दैट्स लाइक 22 pounds and then 30 pounds. चलो ठीक है, आगे हो जाओ चल। That one tiny mincy parcel from Shein. ये मेरी शॉपर की बहुत चिड़चिड़ तो नहीं है। Should I just use AirPods? Yep. Give me a minute. My voice is more clear now. And the noise is less. So जैसे सबको पता है, टिंसी मिंसी चीज़ें चुन्नी मुन्नी सी सबको पसंद आती हैं। और so nice. ये मैं बिल्कुल भूल गई हूँ कि शीन से था, टीमू से था। टीमू पार्सल आ गया। ओह वाओ, लुक हाउ मैसिव इट फील्स। चलो, ये मेरे और मेरे फ्रेंड के इयरमड्स हैं। सो स्क्विशी एंड सो क्यूट। और ये काफ़ी एक्सपेंसिव और हाई रेटेड थे। Look, it's a like bunny big ear muffs. That's one for me and one for my husband. From Hoodies here. It's a well-known brand on Temu. I never heard this brand before, but इसकी छोटी मोटी चीज़ें काफ़ी वहाँ पे फेमस होती हैं। So, oh wow, look at the tip, bro. Not gonna lie, it's just ouch. That's so sick, man. क्या बात है? What a color. It was less than a pound. आप मुझे इंस्टा पे livery_official पे मैसेज कर सकते हैं, पिक्चर लेके लाइक ये कौन सी चीज़ थी, क्या था क्या नहीं, एंड मैं आपको उसकी लिंक भेज दिया करूँगी, जाके आप डायरेक्ट बाय कर ले आ जाएगा। मैंने इसकी पैकिंग ही ख़राब कर दी। ओह माय डे, मैं इसका बहुत ज़्यादा वेट करी थी। लुक, इट्स लाइक क्रीम लिपस्टिक, और ये कितना खूबसूरत कलर है। जिंदाबाद टीमू। अप्स, ये क्या आसमान से गिरा, मेरे हाथ में अटका। मुझे ना इसकी पर्सनली वो बहुत अच्छी लगी है, लुक पैकिंग्स। इट्स लाइक सो गुड। बिस्मिल्लाह, लुक एट द कलर, इट्स सो ब्यूटीफुल कलर मैन। और इसको ब्लेंड करो तो ऐसे ब्लश बन जाएगा, पता नहीं क्या क्या बन जाएगा। आई लव इट। और ये क्या था मुझे नहीं पता, मैंने क्यों ऑर्डर किया। मेरे पास डियोर का भी बहुत अच्छा ब्लश है, लेकिन राम नहीं है ना, खुशखुशी मची होती है कोई मेकअप की चीज़ देख लो तो। क्या, अरे यार ये ब्लशन तो नहीं है, ये कुछ और है। आपकी लाइब्रेरी कराने ट्रूथ और डेयर गेम ऑर्डर की है कपल के लिए। एक्चुअली आजकल बोरियत बोर हो रही है। अल्हम्दुलिल्लाह मैं तो बोर नहीं अपने हस्बैंड से, अल्हम्दुलिल्लाह, बट इट्स जस्ट इन केस अगर आप अपने पार्टनर के साथ बोर हो रहे हैं ना, तो ये गेम बाय करें। ऐसा ट्रूथ एंड डेयर, और इसमें बहुत मज़े मज़े के चैलेंजेस होते हैं, जैसा कि मैंने पिक्चर्स में देखा था। अब ये भी चैलेंज है, इसको खोलना ही चैलेंज है यार। आगे देख लो, कार ये खुल गया। और ट्रूथ और डेयर, ये बहुत ज़्यादा कार्ड्स हैं, हम पूरी फैमिली में भी खेल सकते हैं, लेकिन कपल के लिए ज़्यादा, क्योंकि इसमें स्टफ़ ज़्यादा है। सो रेंडमली हम पिक करते हैं कार्ड। स्टॉप बोलने, 1 2 3 स्टॉप। इसमें हम ओबियसली ट्रूथ पिक करते हैं। व्हाट अ सेक्सी इंटरनाइट बाय द फाइव। पहली गल सुनो, ऐ जी गल्लां साढ़े नाल नहीं करनी है। अच्छा, डेयर की देखते हैं। Say this phrase 5 times in a row as fast as you can. I am not a band. This is not पढ़ने के लायक। ये मियाँ बीवी आपस में ही प्ले करें तो बहुत अच्छी बात है। Well, it's not this big. Let's see, and it's like quite heavy. मुझे नहीं लगता कि सब बहुत खराब है। ये देखते हैं। Would you ever date someone older than you? How old is too old? यस, अगर बंदा सिंगल हो तो अपने से बड़े से डेट कर सकता है और उससे ब्याह भी कर सकता है।
और कितना बड़ा हो ये मैटर नहीं करता, बंदे की पर्सनैलिटी खूबसूरत होनी चाहिए। अब डेयर की बात है तो ट्रेड क्लोथ्स विद मी इंक्लूडिंग अंडर गारमेंट्स। अबे चलो भाई, सही फैसला था, इसको वापस डाल दो। चलो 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 चलो, मारा तुम्हारा बाहर काम नहीं है, चलो चलो यहाँ से चलो, डीजे पे जाना। ओके करेंगे। वाओ लुक एट द क्वालिटी मैन, असेंबल इजी हो। ओके and then there's a assemble sheet and then another, okay, and then खाली डब्बा, and I don't know ये स्टिकी चीज़ किसके लिए, अब इसने मुझे परेशान कर दिया, मेरे ज़रा भी दिमाग में नहीं है कि इसको क्या करते हैं। खैर अभी अब पढ़ते हैं और इसको मैं आपको बाद में दिखाऊंगी इंशाल्लाह असेंबल करके। So that's it. So रिवर आइलैंड को मैं 10 out of 10 रेट करूँगी। And then the other parcel from temu, I think the both are from temu, not shein. 10 out of 10, 100% satisfied. Subscribe me for more unboxing video and vlogs and so much stuff. Bye bye. अब unboxing के बाद का ज़रा भी मुलाहिज़ा कर ले।